आपका नाम? जॉइस नक्का। ओके, क्या तकलीफ है आपको? नेक पेन। आपका काम क्या रहता है? स्टूडेंट, बस पढ़ना। ओके, ठीक है, देखते हैं। रोज यस, ठीक है। अभी देखिए कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है एक्चुअली, यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है। कैसा लग रहा है अभी सेशन के बाद? अभी बहुत अच्छा लग रहा है एक्चुअली। मुझे सिर्फ यहाँ पे पेन लग रहा था, लेकिन हर दिन बैठते हैं तो यहाँ पे भी कुछ स्ट्रेन रहता है बैक। तो अभी वो आपने जब एडजस्टमेंट किया तो यहाँ पे मुझे रिलीफ मिला ज्यादा यहाँ से। ओके। हाँ, बट पूरा बॉडी में रिलीफ है, लेकिन यहाँ पे और ज्यादा है क्योंकि हर दिन बैठते रहते तो हमें समझ में नहीं आता है कि यहाँ पे बहुत स्ट्रेन रहता है करके। ओके। तो ये बहुत अच्छा लग रहा है। ओके। थैंक यू।